السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. سب سے پہلے ہر طرح کی حمد اور ثنا تعریف اور توصیف عظمت اور بزرگی کی کبریائی اور بڑائی اللہ رب العزت کے لیے لائق اور زیبا ہے جس کے فضل و احسان سے آج کی اس بابرکت مجلس میں ہم جمع ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما لے. اللہ تعالیٰ قرآن سمجھنے اور سمجھانے کی اس مجلس کو ہمارے لیے برکت کا سبب بنائے, سکون کا سبب بنائے. اللہ تعالیٰ اس مجلس کو ہمارے لیے نیکیوں میں اضافے اور گناہوں کی مغفرت کا سبب بنائے. اللہ رب العالمین اس مجلس کو ہمارے لیے آنکھوں کا سکون اور دل کی ٹھنڈک بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے حقوق ادا کرنے کی ہم کو توفیق نصیب فرمائے, اور جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ نے دین کی دعوت کے ہم پر رکھی ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق ادا فرمائے کہ ہم بحسن و خوبی ان کو ادا کر سکیں. سورہ بقرہ کی تفسیر کا سلسلہ ہمارا چل رہا ہے. پچھلے ہفتے میں اپنے گھر میں اپنی عزیز اپنی پھوپھی کی وفات کی وجہ سے حاضر نہیں ہو سکا, اللہ تعالیٰ ان کی کامل عاجل مغفرت فرمائے. پچھلی جو آیتیں ہیں وہ کیونکہ اس آیت سے بہت ہی کنیکٹ ہیں, تو جب تک کہ وہ پچھلی آیتیں نہ سمجھ لی جائیں اس آیت کا مفہوم سمجھ میں نہیں آئے گا. تو ایک ذرا سا نظر جو ہے جو ہمارے پچھلی آیتوں پہ جو دروس پہ گزرے ہیں اور ان میں جو باتیں ہم نے دیکھی ہیں ان پہ ہم ڈال لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے طلاقی کے متعلق مسائل اور بیان کا بیان ہو رہا تھا, تو آیت نمبر 229 میں اللہ نے فرمایا الطلاق مرتان, کی طلاق دو مرتبہ ہے. یعنی جو رجعی طلاق ہے ایسی طلاق جس کو آپ ریووک کر سکتے ہیں, یعنی آدمی طلاق دینے کے بعد اس طلاق کو واپس لے سکتا ہے, رجوع کر سکتا ہے عدت کے درمیان, ایسی طلاق دو ہی ہیں, دو مرتبہ آدمی ایسی طلاق دے سکتا ہے. ان دونوں طلاقوں کے بعد آدمی کے پاس آپشن ہوگا فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ, یا تو معروف طریقے سے اپنی بیوی کو اپنے پاس رکھ لے رجوع کر کے, اور تَصْرِیحٌ بِإِحْسَان, یا اگر آدمی کو یہ لگتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ معروف طریقے سے شریعت کے مطابق اور سماج کے جو نارمز ہیں ان کے مطابق وہ نہیں رکھ سکتا, تو اس کو احسان کے ساتھ چھوڑ دے. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا, آگے اللہ نے بتایا کہ تم نے جو ان کو انہوں دیا ہے خاص طور پہ مہر کی شکل میں جو کچھ دیا ہے تم ان سے لے نہیں سکتے. اگر طلاق لینے کا فیصلہ آدمی نے کیا ہے طلاق دینے کا فیصلہ, تو ایسی صورت میں مہر جو ہے وہ اس کو بیوی کو دینا پڑے گا, وہ مہر واپس نہیں مانگ سکتا. ہاں البتہ ایک صورت جو ہے وہ کیا ہے, الا ان یخاف الا یقیم حدود اللہ, ایسی صورت ہے کہ جس میں دونوں کو اس بات کا خوف ہے کہ وہ اللہ رب العالمین کے حدود کو قائم نہیں رکھ سکیں گے, ایک دوسرے کے تئیں جو ذمہ داریاں ہیں وہ ادا نہیں کر پائیں گے. فان خفتم الا یقیم حدود اللہ فلا جناح علیہما فیما افترت بہ, تو اگر تم کو اس بات کا خوف ہے کہ وہ دونوں اللہ کی حدوں کو قائم نہیں رکھ پائیں گے, اور جو ذمہ داریاں ہیں وہ ازدواجی ذمہ داریاں شادی کے بعد جو مرد اور عورت پر واجب ہوتی ہیں وہ ادا نہیں کر پائیں گے, فلا جناح علیہما فیما افترت بہ, تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ شوہر بیوی کچھ پیسہ دے کر کے صلح لے لے اور شوہر جو ہے اس پیسے کو قبول کر کے صلح دے دے. یعنی اصلاً یہ ہے کہ تم کو پیسہ نہیں لینا ہے, جو مہر تم نے دیے واپس نہیں لے سکتے. البتہ اگر عورت خود ہی آدمی نے فیصلہ نہیں کیا طلاق دینے کا, عورت خلا کا فیصلہ کر رہی ہے, تو ایسی صورت میں پھر عورت وہ پیسہ دے سکتی ہے, اس کو پیسہ دینے میں گناہ نہیں ہے, اور شوہر مہر کی وہ رقم یا پیسہ جو بھی مال ہے وہ واپس لے سکتا ہے. تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ, یہ اللہ تعالیٰ کی حدیں ہیں, فَلَا تَعْتَدُوهَا, تو ان حدوں کو توڑو مت. وَمَنْ يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, اور جو اللہ تعالیٰ کی حدوں کو توڑے گا وہی ظالم ہے. تو بنیادی طور پہ جو دو رجعی طلاقیں ہیں ان کے بارے میں بات ہوئی کہ یہ دو رجعی طلاقیں اگر آدمی نے دے دیا ہے تو ان کے بعد وہ رجوع کر سکتا ہے, اور پھر تیسری بات ہوئی خلع کے بارے میں. تو دو ان دونوں آیتوں میں
बुनियादी तौर पे दो तरह की चीजें आ गई, रजई तलाक का जिक्र आ गया और उसके बाद आ गया जिक्र खुला का। फी मफ्तदा बी में खुला का जिक्र आया, अत तलाक व मर्रतान में रजई तलाक का जिक्र आया। ये रजई तलाक जो बार बार मैं बोल रहा हूँ ये लफ्ज आपको समझना चाहिए, रजई यानी रुजू करना, रजा का मतलब होता है वापस होना, तो रुजू करना मतलब वापस लेना, रिवोक कर लेना तलाक को। तो पहले दो रजई तलाकों का जिक्र आया, फिर खुला का जिक्र आया। अब ये जो आयत नंबर 230 है इसमें तीसरी तलाक का जिक्र आ रहा है। इन तल्लकहा, अब अगर उसने फिर से तलाक दे दी, यानी दो तलाक रजई तलाक थी जिनका जिक्र जो है वो पिछली आयतों में गुजर चुका। अब अगर इन तल्लकहा, अब अगर इसने दोबारा तलाक तीसरी तलाक दे दी, फला तहिल्लु लहु मिन बाद, अब इसके बाद ये औरत इसके लिए हलाल नहीं हो सकती। हलाल नहीं हो सकती का मतलब ना ही वो इद्दत के दरमियान में रुजू कर सकता है, ना ही इद्दत के खात्मे के बाद निकाह कर सकता है। इस बात को याद रखें, पहली दो तलाकों में क्या था, उसके पास दो ऑप्शन थे वापस लेने के लिए। एक ऑप्शन ये था कि पहली तलाक दी है रजई तलाक है तो या तो इद्दत के दरमियान में रुजू कर ले, या इद्दत के दरमियान रुजू नहीं कर रहा, इद्दत खत्म हो जाए तो उसके बाद वो नए सिरे से निकाह कर ले। रुजू में और निकाह में क्या फर्क होता है ये आप मुझे बताएं, मैं देखना चाहता हूं आप लोगों को बात याद है कि नहीं याद है। इद्दत के दरमियान रुजू में और इद्दत खत्म होने के बाद निकाह में फर्क क्या है? तो बहरहाल शुरू की जो दो तलाकें थी जो रजाई तलाक हैं उनमें इंसान के पास ऑप्शन है, या तो इद्दत के दरमियान रुजू कर ले, या अगर इद्दत के दरमियान रुजू नहीं कर रहा, वक्त चला गया, मान लीजिए 3 हैज की इद्दत थी, 3 हैज खत्म हो गया, रुजू नहीं किया तो अब वो जाहिर सी बात है उसकी बीवी नहीं रह गई तो नए सिरे से उससे निकाह कर सकता है। अगर तीसरी तलाक दे दी, मान लीजिए एक बार तलाक दिया रुजू कर लिया या निकाह कर लिया, फिर दूसरी बार तलाक दे दिया फिर भी रुजू कर लिया या निकाह कर लिया, तो यहां तक तो ठीक है। अब अगर तीसरी तलाक दे दी तो क्या होगा, उसका जिक्र आयत नंबर 230 में हो रहा है। अब तीसरी तलाक दे दी, फला तहिल्लु लहु मिन बाद, अब इसके बाद वो औरत उसके लिए हलाल नहीं है। जैसे ही तीसरी तलाक प्रोनाउंस करेगा, जैसे ही उसकी जबान से निकलेगा मैं तुमको तलाक देता हूं, अगर वो तलाक सही वक्त पर दिया है, कोई तलाक की जो शर्तें होती हैं वो शर्तें पाई गई हैं, फौरन वो औरत उस पर हराम हो जाएगी। इसको कहते हैं तलाक़े बाइन या तलाक़े मुगल्लगा, यानी ऐसी तलाक जो बाइन, बाइन का मतलब होता है जुदा करने वाली, ऐसी तलाकें ये तलाक देते ही औरत उसके ऊपर हराम हो जाएगी, दोनों एक दूसरे के लिए नामहरम हो जाएंगे। अब ये औरत को जैसे ही इसने तीसरी तलाक दी, अब ये औरत जो है उस आदमी के लिए अजनबी और वो आदमी इस औरत के लिए अजनबी की तरह हो जाएगा, दोनों एक दूसरे को देख नहीं सकते, एक दूसरे को छू नहीं सकते, पर्दा करेंगे एक दूसरे से, यानी देख नहीं सकते मतलब आदमी औरत को नहीं देख सकता और पर्दा करेंगे एक दूसरे, एकदम हराम हो गई हमेशा के लिए। इद्दत भी ये औरत अब शौहर के घर में नहीं गुजारेगी। जो दो रजई तलाकें थी उसमें क्या हो रहा था, औरत अपने घर नहीं जाएगी, वो शौहर के घर में रहेगी, वहां पर वो इद्दत गुजारेगी, शौहर को मनाने की कोशिश करेगी, कोशिश करेगी कि रिश्ता वापस चल पड़े, आदमी रुजू कर ले, लेकिन अब तीसरी तलाक दे दी तो रुजू का रास्ता ही नहीं रह गया, तो औरत अब यहां नहीं रहेगी। अगर तीसरी तलाक दे दिया अब हमेशा के लिए हराम, क्योंकि पहले क्या होता था लोग बार बार तलाक दे रहे हैं, बार बार रुजू कर रहे हैं, बार बार तलाक दे रहे हैं, बार बार रुजू कर रहे हैं, औरत की जिंदगी अजीरन हो गई थी, लोगों ने तलाक को खेल बना लिया था। और मैंने बताया कि वो आयतें इसी पस मंजर में नाजिल हुई कि एक अंसारी साहबी ने अपनी बीवी से कहा मैं तो ना तुमको छोड़ूंगा ना तुमको रखूंगा, तलाक दूंगा जैसे ही इद्दत खत्म होने वाली होगी फिर रुजू कर लूंगा, फिर तलाक दे दूंगा फिर इद्दत खत्म होने वाली होगी रुजू कर लूंगा। अब ऐसी सूरत में तो औरत कहीं शादी भी नहीं कर सकती थी, तो उसका हल शरीयत ने निकाला कि नहीं ऐसा नहीं चलेगा, तलाक कोई खेल नहीं है, आप औरत की जिंदगी को अजीरन बना के नहीं रख सकते, तलाक देना है तो दो बार तलाक दोगे तो रुजू का हक है, क्योंकि एक नॉर्मल जाहिर सी बात है कि आदमी हो सकता है किसी के बहकावे में तलाक दे दे या जो है वो कोई शदीद गुस्से में तलाक दे दे बाद में उसको एहसास हो, लेकिन ये बार बार तो नहीं होगा ना, एक बार हो सकता है, दो बार हो सकता है, तो दो बार के लिए चांस है कि हो सकता है तुमने नादानी में तलाक दे दी, तुम समझ नहीं पाए और फिक्र नहीं कर पाए, तो दो बार में अल्लाह ताला ने इजाजत दी कि तुम रुजू कर सकते हो। तीसरी बार तलाक दे दी अब ये तलाक बाइन हो गई, मुअल्लस तलाक हो गई, अब शदीद तलाक हो गई है, बाइन यानी जुदा करना, जैसे बयान इसी लिए कहते हैं हर चीज क्लियर करके बयान कर देते हैं उसको बयान करते हैं, ये बाइन बयान ये सब इसी से बना है, बाना से बना है। तो अगर इन तल्लकहा फला तहिल्लु लहु मिन बाद, अब अगर तलाक दे दी तो ये औरत उसके लिए हलाल नहीं रहेगी, यानी उसके अपने इख्तियार में तो अब नहीं रह गया,
ना रुजू करना इख्तियार में रह गया ना निकाह करना उसके इख्तियार में रह गया। कोई चीज हो सकती है, एक रास्ता है, पर ये इंसान के अपने बस में नहीं है। एक इत्तफाकी कोई वाकया हो सकता है, वो अभी इसका जिक्र आगे आ रहा है, लेकिन असलन यह है कि अगर आदमी ने तलाक दे दी तो उसका रास्ता तो बंद हो गया, अब उसके कंट्रोल में कोई चीज नहीं रह गई। एक रास्ता क्या खुला हुआ है, हत्ता तनकहा ज़ौजन ग़ैरा, एक सूरत हाल ये बन सकती है जिसमें वो अपने पहले शोहर से दोबारा निकाह कर सकती है। और वो सूरत क्या है कि मान लीजिए कि औरत ने और आदमी ने तीसरी तलाक भी दे दी। ये बात वाज़ेह है, इससे पहले के दुरूस में मैं आपको ये बता चुका हूं कि जो तीसरी तलाक है ये दो तलाकों के बाद होनी चाहिए। एक साथ अगर तीन तलाक दे दिया है या अलग अलग तोहर में तीन तलाक दिया है तो वो तीन तलाक नहीं मानी जाएगी, वो एक ही तलाक मानी जाएगी। यहाँ पर जिस तीसरी तलाक का जिक्र हो रहा है ये कौन सी तलाक है, ये वो वाली तलाक है जो बाकायदा प्रॉपर तरीके से, यानी एक मरतबा तलाक दिया था फिर रुजू कर लिया, फिर दूसरी मरतबा तलाक दिया था फिर रुजू कर लिया, फिर तीसरी तलाक दिया था फिर रुजू कर लिया। वो लोग जो एक मजलिस में ही तीन तलाक दे देते हैं या अलग अलग तोहर में भी अगर तीन तलाक देते हैं तो भी उनकी तोहर नहीं, उनका तलाक तीसरी तलाक नहीं मानी जाएगी, वो एक ही तलाक उनकी। यहाँ जो प्रॉपर तरीके से तीसरी मरतबा में तलाक दिया है उसकी तलाक की बात हो रही है। अगर तीसरी तलाक भी दे दिया, एक बार तलाक देकर रुजू किया, दूसरी बार तलाक देकर रुजू किया, अब तीसरी मरतबा तलाक दे दिया, तो ऐसी सूरत में क्या होगा कि अब इसके इख्तियार में तो कुछ नहीं है। हाँ, ऐसा मुमकिन है कि औरत फिर किसी शौहर से दूसरे आदमी से निकाह करे और निकाह करने के बाद दोनों के दरमियान हम बिस्तरी भी हो। अब उसके बाद वो शौहर की वफात हो गई या फिर उस शौहर ने भी तलाक दे दिया और इद्दत खत्म हो गई, या फिर ये कि उस शौहर से इस औरत ने किसी जायज बुनियाद पर खुला ले लिया और खुला के बाद इद्दत खत्म हो गई, तो अब ये अपने पहले शौहर से निकाह कर सकती है। लेकिन ये चीज प्री प्लान नहीं होनी चाहिए, ये इत्तेफाक होना चाहिए। यानी कि उसने अगर दूसरा निकाह यही सोच करके किया है कि मैं किसी और आदमी से निकाह करती हूँ, वो मुझसे हम बिस्तरी करेगा और उसके बाद मैं उसको खुद खुला ले लूंगी ताकि मैं पहले शौहर से वापस हलाल हो जाऊं उसके लिए, तो शरान ही उसके लिए जायज नहीं। ये जानबूझ करके इस तरह से प्लान करके निकाह करना ताकि खुला लेना है, या कोई आदमी ये सोच रहा है कि मैं इस औरत से निकाह करूंगा और निकाह करने के बाद इसको अपने पहले शौहर के लिए हलाल कर दूंगा और उस तलाक दे करके, तो ये हलाला है और शरीयत में हलाला जैसी कोई चीज नहीं है। शरीयत में हलाला जैसी कोई भी चीज हलाल नहीं है, वो हलाला नहीं है बल्कि वो हरामा है, वो हलाला नहीं है। हलाला के नाम पर जो कुछ भी हो रहा है शरीयत में वो हराम है। अभी इंशाल्लाह ताला उसके जो नुसूस उससे मुतालिक है वो मैं आप लोगों के सामने थोड़ी देर में रखूंगा, वो नुसूस मैंने यहाँ पर जमा किए हैं। फिलहाल मैं चाह रहा हूँ कि मसले को आप अच्छे से समझ लें कि ये जो होगा, यानी अल्लाह ताला ने ये इम्कान रखा है, पर इस इम्कान में इंसान का अपना प्लानिंग नहीं होनी चाहिए, इत्तेफाक हो कि बस ठीक है दूसरे का भी निकाह हुआ था। अच्छा, दूसरे शौहर से सिर्फ निकाह करना काफी नहीं है, हत्ता तनकहा ज़ौजन ग़ैरा में उल्मा ने कहा और फिर ये अल्लाह के नबी की हदीस से भी ये बात साबित है कि नकाह तनकहा का मतलब होता है सिर्फ मैरिज ना हुई हो बल्कि बाकायदा इंटरकोर्स हुआ हो, हम बिस्तरी हुई हो। अल्लाह के नबी की हदीस है, बहुत मशहूर वो हदीस भी मैं इंशाल्लाह ताला भी पेश कर दूंगा आप लोगों के सामने। तो मसलन तीसरा तलाक दे दिया, अब तीसरा तलाक देने के बाद अब उसके लिए तो वो हराम हो गई, अब किसी दूसरे मर्द से शादी की लेकिन सिर्फ अक्द हुआ, सिर्फ निकाह हुआ, मिलाप नहीं हुआ दोनों का आपस में, विदाई नहीं हुई, हम बिस्तरी नहीं हुई, और बगैर हम बिस्तरी के उसने तलाक दे दिया, तब भी वो पहले शोहर के लिए हलाल नहीं होगी। हलाल होने की सूरत यह है कि किसी दूसरे आदमी से निकाह हो जायज तरीके से, निकाह होने के बाद हम बिस्तरी हो, फिर उसके बाद इत्तेफाक से उसकी मौत हो जाए या जो भी निकाह खत्म करने के जो है तरीके होते हैं, या खुला ले ले या सामने वाला तलाक दे दे, तो ऐसी सूरत में वो पहले शोहर के लिए हलाल हो जाएगी, प्लानिंग के साथ नहीं होना चाहिए। फइन तल्लक़हा, अब ये मैं इंशाल्लाह ताला जो दलाइल है वो मैं भी आगे आप लोगों के सामने रखूंगा, फिलहाल एक जो मसाइल है उनको समझ लीजिए। कभी कभी ऐसा होता है दलाइल बहुत ज्यादा पेश करने से मसाइल जहन से महू हो जाते हैं। तो एक बात दो बातें बता दी गई इस आयत में, पहली बात ये बता दी गई कि तीसरी तलाक के बाद बीवी हलाल नहीं होगी, और दूसरी बात ये बताई गई हलाल होने की एक सूरत है लेकिन वो ये है कि दोनों अपनी मर्जी से कहीं और आदमी निकाह, औरत कहीं और निकाह कर ले, फिर वो अपनी मर्जी से तलाक दे दे, या औरत अपनी मर्जी से खुला ले ले, दोनों में हम बिस्तरी हो चुकी हो, तो फिर वो पहले शौहर के लिए हलाल होगी। फइन तल्लक़हा फला जुनाह अलैहिमा अन यतराजा, फिर अगर
वो तलाक दे दे। अब यहाँ पे फिर रजाई तलाक की बात आ रही है कि अगर तलाक ऐसी दिया है जो रजाई तलाक है तो दोनों पे कोई गुनाह नहीं है अइन या तराजा कि वापस में दोबारा रुजू कर लें। इंजन्ना अइन युकीमा हुदूद अल्लाह, अगर उनका ये गुमान है कि वो अल्लाह ताला की हदों को कायम रख सकेंगे, यानी अगर तलाक दिया है और वो तलाक जो है पहली और दूसरी तलाक में, और फिर उसमें शौहर अगर चाहता है कि वो रुजू कर ले तो वो रुजू भी कर सकता है, या अगर रुजू नहीं हुआ है और शौहर ने इद्दत खत्म हो गई है और वो दोनों अब ये समझ रहे हैं कि हमको नए सिरे से निकाह करना चाहिए तो वो निकाह भी कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त क्या है? इंजन्ना अयुकीमा हुदूद अल्लाह, दोनों का गालिब गुमान ये होना चाहिए, दोनों की ये सोच होनी चाहिए कि हम अल्लाह की हदों को कायम करेंगे। यानी जो रिश्ते में हुकूक होते हैं वो सिर्फ हुकूक नहीं है, वो अल्लाह ताला की हदें हैं। और हमसे कहा गया है कि अल्लाह की हद समझ करके ये समझो कि अल्लाह ताला ने ये अहकाम तुम पर नाफिज किए हैं, तो डरो इस बात से कि अल्लाह की हदें हैं, अगर तुमने इसको तोड़ दिया, औरत है अगर शोहर की इताअत नहीं कर रही, शोहर अगर वो बीवी की खिदमत नहीं कर रहा, उसकी जरूरतें पूरी नहीं कर रहा, तो उसको अल्लाह के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। तो अगर दोनों को ये लगता है कि रुजू करने के बाद हम अच्छे से एक नई जिंदगी का आगाज कर सकते हैं, एक फ्रेश रिस्टार्ट कर सकते हैं जिसमें हम अल्लाह ताला की हुदूद का ख्याल रखेंगे और अपनी जिम्मेदारियां अदा करेंगे, अगर वो दोनों ये समझ रहे हैं तो वो रुजू कर सकते हैं, यानी नए सिरे से निकाह भी कर सकते हैं और आदमी जो है वो इद्दत के दरमियान में रुजू भी कर सकता है। यहाँ पे असला निकाह की बात हो रही है। वतिल्क हुदूदुल्लाही युबय्यिनुहा लिकौमी यालमून, और ये अल्लाह ताला की हदें हैं जो अल्लाह रब्बुल आलमीन बयान करता है समझने वालों के लिए, इल्म रखने वालों के लिए। अल्लाह ताला बयान करता है पर इसको समझने वाले कौन होते हैं? जो इल्म वाले हैं, जो समझदार लोग हैं, जो लोग अल्लाह ताला की अल्लाह ताला जो लोग जानने चाहते इल्म वाले हैं, ये अल्लाह ताला उनके लिए ये हुदूद बयान कर दे रहे हैं। अब इस आयत से हमको बहुत सारी बातें पता चली हैं, मैं एक एक करके वो बातें आप लोगों के सामने रखता हूँ। इन दोनों आयतों को जब हम मिला के पढ़ते हैं तो एक बात तो बहुत अहम हमको ये पता चलती है, और ये बहुत जो है वो एक अहम मसला है, वो ये बात पता चलती है कि खुला जो है वो तलाक नहीं है। उसकी बहुत सारी दलीलें हैं कि खुला यानी औरत, अगर खुला और तलाक का फर्क तो आपको पता है कि तलाक मर्द अपनी तरफ से देता है और खुला औरत अपनी मर्जी से लेती है। खुला के बारे में फुकहा के यहाँ पे ये इख्तिलाफ है कि क्या खुला तलाक है या खुला फस्ख है। तो अहनाफ के यहाँ खुला तलाक है। अच्छा, इस मसले से फर्क क्या पड़ेगा? इस मसले से फर्क ये पड़ेगा कि अगर आप खुला को तलाक मानते हैं, तो मान लीजिए एक आदमी ने एक मरतबा तलाक दिया और तलाक देने के बाद उसने रुजू कर लिया, अब एक तलाक उसकी काउंट हो गई, दूसरी मरतबा औरत ने खुला लिया और फिर मान लीजिए कि उसने निकाह कर लिया, तो अब जो लोग कहते हैं खुला भी तलाक है, उनके हिसाब से तो आदमी की दो तलाक काउंट हो गई क्योंकि वो खुला को तलाक मान गए, यानी अगर वो तीसरी तलाक देगा तो उसकी तलाक मुगल्लज हो जाएगी, हमेशा तीसरी तलाक मानी जाएगी। जो कहते हैं कि नहीं खुला तलाक नहीं है, वो कहते हैं कि खुला फस्क है। फस्क का मतलब है डिजोल्व करना, रिश्ते को डिजोल्व करना, खत्म करना। तो वो कहते हैं कि अगर एक आदमी ने तलाक दिया पहली, दूसरा बीवी ने खुला ले ली, तो आदमी की जो लाइफ लाइन थी तलाक की दो, उसमें से एक ही लाइफ लाइन उसकी गई, एक लाइफ लाइन अभी उसके पास बची, यानी अगर अब वो फिर से तलाक देगा तो ये उसकी तीसरी नहीं बल्कि दूसरी तलाक है, क्योंकि बीच में जो जुदाई हुई है खुला की वजह से वो तलाक नहीं था, वो फस्क था। तो ये बहुत अहम मसला है, इससे बहुत अहम चीज जुड़ी हुई है कि खुला तलाक है कि नहीं। तो यहाँ पे जो और बहुत सारी उसकी दलीलें हैं, वो सारी दलीलें मैं अपने सामने पेश नहीं कर रहा हूँ, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि इस आयत की तरतीब से भी उलमा ने इस्तेदलाल किया है कि खुला तलाक नहीं है। इस आयत की तरतीब से भी उलमा ने इस्तेदलाल किया कि खुला तलाक नहीं है बल्कि वह फस्क है, या फस्क आप ना भी बोले तो एक अलग तरह की जुदाई का तरीका है, वो तलाक तो बहरहाल वो नहीं है। अच्छा, कैसे वो इस्तेदलाल किया है, उसके लिए भी आप दोनों आयतों को जब जोड़ करके पढ़ेंगे तो आपको बात समझ में आएगी। देखिए, पहली आयत क्या है, यहाँ पे दो तलाक, पहले दो तलाकों का जिक्र हुआ, फिर किसका जिक्र हुआ, फिर खुला का जिक्र हुआ, फिर किसका जिक्र हुआ, फिर तीसरी तलाक का जिक्र हुआ इस आयत में, है ना, इस तीसरी तलाक फिर इन तल्ला कहा, फिर अगर वो तलाक दे दे। तो उलमा ने कहा कि अगर खुला भी तलाक होता तो अब तो चार तलाक हो गई ना, दो तलाकों का जिक्र यहाँ आया और फिर यहाँ पे खुला का जिक्र आया, तो उन्होंने कहा दो तलाक ही हो गई, तीन ही हो गई, तब तो ये जो तलाक की यहाँ पर बात हो रही है ये तो फिर तीसरी तलाक हो गई, फिर इन तल्ला कहा, ये तीसरी नहीं बल्कि चौथी तलाक हो जाएगी, जबकि तलाकें तीन ही हो सकती हैं, चौथी तलाक नहीं होती है।
एक बार तीसरी तलाक दे दिया तो फिर उसकी बीवी रही नहीं जाती है। तो इस आयत की तरतीब से जो है ना उलमा ने इस्तेदलाल किया है, ये शेख इब्ने उसैमीन ने खास तौर पे ये बात कही है। देखिए उन्होंने कहा है कि लिकौलिही तआला अत्तल्लाकु मर्रतान, शेख इब्ने उसैमीन कहते हैं, मैं सूरह बकरा की तफसीर में शेख इब्ने उसैमीन को बहुत कोट करता हूँ, उनकी सूरह बकरा की तफसीर बहुत प्यारी तफसीर है और बहुत सारे मसाइल जो है ना वो बारीकी से बयान करते हैं। तो फरमाते हैं इन्नल खुला लैसा बितलाक, खुला जो है वो तलाक नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने फरमाया अत्तलाक व मरतान, तलाक दो मरतबा है। फिर उसके बाद फरमाया फइन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदुदल्लाह फला जुनाह अलैमा फीमा अफ्तदत बिही, कि अगर खौफ हो तो औरत फिदिया देकर के भी आजादी हासिल कर सकती है। फिर फरमाया फइन तल्लकहा फला तहिल्लुला, फिर अगर तलाक दे दे तो उसके लिए हलाल नहीं है। वलो कान अल खुला तलाकन लकान कालू फइन तल्लका हिया तल्लकतुर राबिआ, अगर खुला को भी तलाक शुमार कर लिया जाए तब तो फिर इन तल्लका जो आया है ये तो चौथा तलाक हो जाएगा। वहाजा खिलाफ हो इजमा मुस्लिमीन, और ये मुसलमानों के इजमा के खिलाफ है। लिअन्न अल मरअता तुबय्यिन बित्तलाक अस्सालिस बिइजमाइहिम, क्योंकि औरत जो है वो तो तीसरी तलाक के बाद ही जो है बायना तलाक हो जाती है उसकी, और वो सब इस पर सबका इजमा है। तो एक दलील जो है वो ये है कि तयनी, और भी वो दलीलें हैं जैसे तलाक का जो इद्दत का वक्त है वो खुला की इद्दत के वक्त से अलग है, तलाक की इद्दत कितनी है और खुला की इद्दत कितनी है। अच्छा मैंने कोई सवाल किया था, किसी ने अभी तक जवाब नहीं दिया उसका, क्या सवाल किया था मैंने? मैंने सवाल किया था कि रुजू में और जदीद निकाह में फर्क क्या होता है, अगर इद्दत के दरमियान रुजू करें और या जदीद निकाह करें तो इद्दत खत्म होने के बाद, तो दोनों में बुनियादी तौर पर फर्क क्या होगा। बहरहाल तो मैं कह रहा था कि एक दलील, बहुत सारी दलीलें हैं जिससे पता चलता है कि खुला जो है वो तलाक नहीं होता। एक दलील तो यही हो गई आयत की तरतीब, एक दलील ये हो गई कि भाई खुला की इद्दत तलाक की इद्दत से मुख्तलिफ है। तलाक की इद्दत तीन हैज है, खुला की इद्दत एक हैज है। तलाक की इद्दत में मसला ये है कि जैसे ही तलाक होती है बंदा रुजू कर सकता है तो बीवी उसके लिए हलाल होती है इद्दत के दरमियान में, जबकि खुला में बंदा रुजू नहीं कर सकता और इद्दत के दरमियान औरत से वो हलाल नहीं होती है। जैसे ही खुला होगा यानी लड़की ने कहा मुझे खुला दो, लड़के ने कहा मैं खुला देता हूँ, दोनों एक दूसरे के लिए हराम हो जाएंगे। खुला की इद्दत में जैसे तलाक देते ही फौरन हराम नहीं होती, इद्दत के दरमियान में उसकी बीवी रहती है, पर खुला होते ही औरत मर्द के लिए हराम हो जाती है, उसके निकाह में नहीं रह जाती। अगर खुला के फौरन बाद भी बंदा अपनी बीवी को वापस लाना चाहता है तो वो रुजू नहीं कर सकता, वो नए सिरे से निकाह करेगा। इससे भी पता चलता है कि खुला जो है वो तलाक नहीं है बल्कि वो फस्ख है। और एक बात ये भी समझ में आती है, यानी अकली तौर पे समझने वाली बात है कि भाई आदमी के पास दो चांस था ना, खुला जो है उसमें उसने अपने चांस का इस्तेमाल ही नहीं किया, वो थोड़ी अलग करना चाह रहा था, वो तो बीवी को साथ में रखना चाह रहा था, बीवी साथ में नहीं रहना चाह रही थी तो उसके बोलने पर उसने उसको खुला दे दिया। तो जब बीवी के मुतालबे पे खुला दिया गया है तो आदमी का चांस जो दो था वो क्यों कम किया जाए? वो जो दो चांस उसको मिले हैं रुजू करने के, वो चांस तो उसके अपने इख्तियार से जब वो तलाक देगा तब खत्म होना चाहिए। यहां पर तो उसने अपनी चॉइस से तलाक नहीं दिया है, औरत के मांगने पर दिया है, तो ये जो उसकी चॉइस है उसकी जो लाइफ लाइन है वो क्यों खत्म की जाए जबकि मुतालबा तो औरत की तरफ से आए? तो बहरहाल इसमें इख्तिलाफ है। अहनाफ जो है वो क्योंकि तलाक को खुला मानते हैं तो वो खुला को तलाक मानते हैं तो वो उस पर खुला के अहकाम, इद्दत में भी खुला के अहकाम लगाते हैं, यानी वो कहते हैं कि इद्दत में जो है वो खुला की इद्दत को वो तीन है इसकी इद्दत मानते हैं। हालांकि सही रिवायतों से ये बात साबित है कि खुला की इद्दत एक हैज है, और उस इद्दत का मकसद महज ये देखना है कि औरत के पेट में कोई प्रेगनेंसी है कि नहीं है। तो वो क्लियर हो जाए कि वो प्रेगनेंट नहीं है तो खुला में जैसे ही एक हैज खत्म होगा वो फिर किसी और आदमी से निकाह कर सकती है, उसके लिए कोई मसला नहीं है। तो बहरहाल ये इख्तिलाफी मसला है, अहनाफ इसमें एक तरफ है, दूसरे उलमा और दूसरी जमात के लोग दूसरी तरफ है। सही जो हदीसें हैं उसकी रोशनी में ये समझ में आता है, और जो माकूल बात है वो भी ये समझ में आती है कि खुला तलाक नहीं है, खुला फस्ख है, खुला निकाह को डिसॉल्व करना है। तो अगर खुला की सूरत में लड़की अलग हो रही है तो वो इंशाल्लाह ताला उस पर वो अहकाम लागू नहीं होंगे तलाक के। हाँ रुजू मतलब गलती मानकर लौट जाना, ठीक है, गलती माने ना माने बस लौट जाना। मैं ये बताना, असल में मैं ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि रुजू में और इद्दत खत्म होने के बाद निकाह जदीद में मतलब नए निकाह में दोनों में फर्क ये होता है कि रुजू जो है वो उसमें बीवी की मर्जी जरूरी नहीं होती। मसलन इद्दत के दरमियान में अगर शौहर बीवी से को वापस अपने निकाह में लाना चाहता है, रुजू कर रहा है, तो बीवी माने या ना माने, जैसा कि मैंने पिछली आयतों में गुजरा कि आदमी जो है वो उसका ज्यादा हक होता है कि वो वापस ले ले, औरत मना नहीं कर सकती कि मैं भी हमारा रुजू नहीं मानती, वो रुजू कर लेगा तो रुजू
हो जाएगा। और निकाह जदीद में क्या होता है, निकाह जदीद में अगर मुद्दत खत्म हो गई तो अब उसकी बीवी नहीं रह गई, तो पूरा नए सिरे से होगा। फिर आदमी निकाह का पैगाम भेजेगा और सोचेगी चाहेगी तो वो वापस रुजू करे, मतलब है निकाह होगा, वरना नहीं होगा। फिर उसमें औरत का राजी होना भी जरूरी है, फिर उसके बाद वली का राजी होना भी जरूरी है, इस लड़के का तो जरूरी है ही है। फिर उसके बाद उसमें इजाब कबूल होगा बाकायदा, यानी जो है वली वो पूछेगा कि मैं अपनी बेटी तुम्हारे निकाह में दे रहा हूँ, उसमें महार होगा नए सिरे से, उसमें वलीमा होगा नए सिरे से, ऐलान होगा नए सिरे से। तो बहरहाल रुजू में ये सारी चीजें नहीं है, रुजू में लड़की का राजी होना जरूरी नहीं, रुजू में वली का राजी होना जरूरी नहीं, रुजू में दोबारा बैठ करके निकाह नहीं पढ़ाया जाएगा, वलीमा नहीं होगा, महर नहीं अदा किया जाएगा फिर से। लेकिन अगर इद्दत खत्म हो गई है फिर निकाह कर रहा है तो वो सारी चीजें करनी पड़ेगी जो एक निकाह में की जाती है। बस फर्क ये है कि इसमें औरत आदमी औरत पर ज्यादा इख्तियार रहेगा। अगर आदमी चाह रहा है कि मैं अपनी बीवी को वापस निकाह कर लूं और औरत भी चाह रही कि निकाह कर ले और वली नहीं करने दे रहा है, तो वली की इजाजत नहीं, वली को जो है ना वो औरत की बात माननी पड़ेगी और उसको उसके पहले शौहर से निकाह कराना पड़ेगा। वो बात इंशाल्लाह ताला आगे आएगी। तो बहरहाल एक आयत तो ये पता, एक तो ये बात पता चली कि खुला जो है वो तलाक नहीं है। इसी तरह से एक बात मैंने आपको बताई थी कि जो ये कहा ना कि अगर तीन तलाक हो गया है तो एक दूसरे आदमी से उसको निकाह करना पड़ेगा, तो सिर्फ निकाह काफी नहीं होगा, निकाह के साथ साथ इंटरकोर्स होना चाहिए, हम बिस्तरी होनी चाहिए जिससे इंसान नापाक होता है। अगर वो नहीं हुआ है तो भी वो पहले शौहर के लिए हलाल नहीं होगी। यानी जो मैंने बताया कि तीन तलाक के बाद दूसरे शौहर से निकाह किया, लेकिन जैसे आजकल बहुत सारे हलाला करने वाले ये भी कर रहे हैं कि निकाह कर लेते हैं और उसके बाद हम बिस्तरी नहीं होती है, बस निकाह करके तलाक दे दे आदमी, बोलते हैं तुम पहले शौहर के लिए हलाल हो गई। शरान ये जायज नहीं है, निकाह के बाद हम बिस्तरी भी होनी चाहिए, हम बिस्तरी होगी तभी वो अपने शौहर के लिए हलाल होगी। इसके बारे में बहुत सारी रिवायत अल्लाह के नबी की मौजूद है, इब्ने अब्बास उसके रावी हैं, फरमाते हैं अन्नमरअता साबित इब्ने कईस अतत النبي صلى الله عليه وسلم साबित बिन कैस की बीवी अल्लाह के नबी सल्लम के पास आईं, فقالت और कहा या रसूल अल्लाह साबित बिन कैस मा اعتب नहीं नहीं अच्छा ये रिवायत तो खुला के बारे में ही रिवायत है, ये रिफा वाली जो हदीस है कि अन रिफा तलक امراته فتزوجها عبد الرحمن بن الزبير कि रिफा अल्लाह के नबी एक सहाबी हैं, उन्होंने अपनी बीवी को तलाक दे दिया, तीन तलाक हो चुका यानी तीसरी मरतबा तलाक दिया। फतज़वजहा अब्दुर्रहमान बिन ज़ुबैर अल-क़ुरज़ी तो अब्दुर्रहमान बिन ज़ुबैर अल-क़ुरज़ी ने उनसे निकाह कर लिया, लंबी हदीस है। बहरहाल तो वो अल्लाह के नबी सल्लम के पास आई और अल्लाह के नबी सल्लम से अब्दुर्रहमान बिन ज़ुबैर की शिकायत की और कुछ उनके जो है वो मतलब जिनसी जो उनकी कुव्वत थी उसकी शिकायत की है, जिस्मानी तौर पे कमजोर है, हम बिस्तरी नहीं कर पाते, इस तरह की कोई बात कही अपना कपड़ा दिखा करके। तो अल्लाह के नबी सल्लम ने बुलाया अब्दुर्रहमान इब्न ज़ुबैर को और कहा कि तुम्हारी बीवी ने ये शिकायत की है, तो उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लम ऐसी बात नहीं है कि मैं इससे मेरे बच्चे हैं, मैं जिस्मानी और जिनसी तौर पर सेहतमंद हूँ, मसला ये है कि ये जो है मेरी नाफरमानी करती है और ये चाहती कि मैं इसको तलाक दे दूं ताकि अपने जो एक्स हस्बैंड है रिफा उससे दोबारा निकाह कर ले। तो अल्लाह रसूल ने फरमाया नहीं, अगर तुम ऐसा बोल रही कि वो बिस्तरी नहीं किया है तुम्हारे साथ तो फिर तो तुम उसके पास दोबारा वापस नहीं जा सकते अपने पहले शोहर के पास। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लम ने कि अल्लाह ने फरमाया फइनका नज़ालिक लम तहिल्ली लहू औ लम तुस्लिही लहू हत्ता यज़ूका मिन उसैलतकी कि जब तक वो तुम्हारे शहद को ना चखे, यानी वही अल्लाह के नबी ने इशारे में फरमाया क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लम बातों में जो है वो फहश कलामी नहीं करते थे, तो इशारे में फरमाया तुम्हारी शहद को चख लेने का मतलब तुमसे हम बिस्तरी कर लेना, तो जब तक के तुम्हारे शहद को ना चखले यानी जब तक तुमसे इंटरकोर्स ना हो जाए, हम बिस्तरी ना हो जाए, तुम अपने पहले शौहर के लिए हलाल नहीं हो। तो ये सही रिवायत है सही बुखारी की जिसकी बुनियाद पर जो है उलमा ने कहा कि यहाँ पे तनकेहा का लफ्ज अपने लोगोई माना में इस्तेमाल हुआ है, इस्तेलाही माना में इस्तेमाल नहीं हुआ है। निकाह का लोगोई माना हम बिस्तरी करना ही होता है, तो उलमा ने कहा यहाँ पे तनकेहा का लफ्ज अपने लोगोई माना में इस्तेमाल हुआ है, यानी सिर्फ अकदे निकाह काफी नहीं है बल्कि हम बिस्तरी करना भी जरूरी है, और जैसा कि मैंने बताया पहले प्लानिंग के साथ नहीं होना चाहिए। तो अच्छा अब ये जो हमारे यहाँ हलाला के नाम पर हरामा और एक पूरी जो है इंडस्ट्री बन गई है और बहुत बड़ी तादाद में मुसलमान औरतों की इज्जत पर डाका डाला जाता है हलाला का नाम लेकर। हमारे पास महीने में दो चार केसेस आते हैं कि
लड़की को तलाक दे दिया गया है, लड़के ने तलाक दे दिया है और अब वो दोबारा रुजू करना चाहता है। एक मजलिस में 3 तलाक दिया है और अब जो है वो रुजू करने के लिए मौलाना ये बोल रहे हैं कि इनका कहीं और निकाह कराना पड़ेगा एक दिन दो दिन के लिए। बाजहों पे तो ये सूरत हाल हुई, यानी सारे उलमा ऐसे नहीं होते हैं लेकिन बहुत सारे उलमाए सू ये मुसलमान लड़कियों की इज्जत से खेलना चाहते हैं, वो अपनी शहवत परस्ती को के लिए दीन का सहारा लेते हैं। मैं वल्लाही अल्लाह गवाह है, ऐसे केसेस मेरे पास आए जिसमें एक तलाक दिया था, कोई बंदा था एक तलाक दिया था, पर तो मौलवी जो है ना बस वो उस औरत की इज्जत से खेलना चाहता था, तो एक तलाक पर बोल रहा है कि मुझे हलाला करना पड़ेगा। अभी उन केस मेरे पास आया खुद, मैं बिल्कुल सर पकड़ के बैठ गया कि दीन के नाम पे शरीयत के नाम पे जिना की दुकानें खुली हुई हैं। अब तो ये सूरत हाल कम हुई, वरना बहुत सारे इलाकों में तो बाकायदा हलाला सेंटर्स खुले हो गए। हलाला सेंटर्स यानी वहां जाकर के लोग अपनी बच्चियों की इज्जत कैसे, मतलब एक शौहर कैसे बर्दाश्त करता है कि उसकी बीवी एक रात के लिए किसी के पास जाए, एक औरत कैसे ये बर्दाश्त कर लेती कि वो किसी दूसरे मर्द के पास जाके वापस पहले शौहर के पास आए, उसके घर वाले कैसे बर्दाश्त कर लेते, उसका बाप उसकी माँ कैसे बर्दाश्त कर लेती है। हमारा दीन इतना पाकीजा दीन है, मेरे पास तो जो लोग आते हैं हलाला वाले, मैं उनको बोलता हूँ भाई मैं कोई दलील नहीं देता आपको हलाला के खिलाफ, आप सिर्फ ये सोचिए हमारा दीन इतना पाकीजा दीन है कि हमारे दीन में हलाला जैसी गंदी चीज हो सकती है, जिसका कोई इम्कान है। मैं नहीं, कोई दलील नहीं हमारे पास, दलील पर बाद में बात करेंगे दलील है कि नहीं। सिर्फ एक आदमी शरीयत के मिजाज को तो समझता है ना, हमारे दीन हमारा दीन पाकीजगी का दीन है, तहारत का दीन है, इफ्फत का दीन है, पाकदामनी का दीन है। इस पाकदामनी वाले दीन के अंदर जिसका पूरा निजाम ही इफ्फत का निजाम है, हया का निजाम है, क्या इस दीन में आपको जर्रा बराबर भी गुंजाइश लगती कि हराम जैसी किसी चीज का गुंजाइश हो? यहाँ मैं उसको हराम ही कहता हूँ, हलाला नहीं, वो हराम है, वो हराम है, वो एक कॉन्ट्रैक्ट निकाह है। शरीयत में इस तरह के निकाह का कोई तस्वीर ही नहीं है कि आप निकाह ये सोच करके करें कि थोड़े देर के लिए मजा लेकर के फिर तलाक दे देना, ये तो मुदाह हो गया, ये तो ये निकाह हुआ ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयत में तो इसका गुंजाइश ही मौजूद नहीं है, वरना फिर लोग जेना क्यों करें? लोग तो फिर ऐसे ही करेंगे, चलो थोड़ी देर के लिए निकाह करो, फिर उसके बाद जो है हम बिस्तरी करके छोड़ दो एक दूसरे को। हाँ तो शरीयत में तो आप कुछ नहीं जानते हो, दलाल पे मैं बाद में बात करूंगा। एक आम सा मुसलमान जो शरीयत के मिजाज को तो समझता है ना, हमारा दीन कितना इफ्फत और हया वाला दीन है, इस इफ्फत और हया वाले दीन में, इस पाकदामनी वाले पाकीजा दीन के अंदर हलाल जैसी कोई चीज कैसे हलाल हो सकती है? पर मसला यही है कि लोग शरीयत के अहकाम से वाकिफ नहीं है, तो जो शरीयत के अहकाम से वाकिफ नहीं होते हैं उनको लोग शरीयत का नाम दे करके जिना का कारोबार चल रहा है बाकायदा। एक बड़ी अच्छी किताब है, क्या नाम है उनका, अमीर हमजा गालिबन नाम है उनकी किताब है, पाकिस्तानी कोई आलिम दीन है, और उन्होंने एक बड़ी प्यारी किताब लिखी है बहुत तफसील से, हलाला की छुरी। मैं ये चाहता हूँ कि आप वो किताब पढ़ें, पीडीएफ में वो किताब मिल जाएगी आप, नहीं हो तो मुझसे भी मांग सकते हैं। उन्होंने तो बाकायदा जैसे स्टिंग ऑपरेशन होता है ना, ऐसे हलाला सेंटर्स और दारुल इफ्ता के बाकायदा स्टिंग ऑपरेशन किए हैं, मसाइल लेकर के गए हैं और देखा उन्होंने, तो उन्होंने तो इतना बड़ा इंकशाफ किया कि बाज जो दारुल इफ्ता होते हैं या जो हलाला सेंटर्स होते हैं वहां पर बाकायदा पैसे वाले लोग पैसा देकर के रखते हैं मुफ्ती साहब को कि अगर कोई जवान लड़की हलाले के लिए आती है तो आप उसको हमारे पास भेजिए, हम उसका हलाला करेंगे। तो वो जब कोई जवान लड़की आती है बाकायदा, यानी ये तो मतलब क्या बोलूं मैं, तो दलाली का कारोबार है बिल्कुल, समझिए कि पैसा लेकर के औरतों को भेजते हैं लोगों के पास कि इनका हलाला कर दो। और ये अजीब बात है कि जेना भी कर रहा है उसका पैसा भी ले, वो भी पैसा ले, जो जो हलाला कर रहा है वो भी अलग से पैसा लेता है, और अगर कोई बूढ़ी उड़ी औरत आई ज्यादा उम्र की तो एक लंगड़े से किसी बंदे को रखा हुआ है कि ये आपकी नौजबिल्ला, मतलब जबान से निकलना बुरा लगता है कि वो हलाला कर दे। हमारे दिन में कैसे हो सकता है, ये हलाला है ही नहीं, ये हरामा है, ये निकाह होगा ही नहीं, अगर ऐसा किसी निकाह हो कर भी दिया तो भी वो पहले शौहर के लिए हलाल नहीं होगी क्योंकि वो निकाह हुआ ही नहीं, वो तो जिना है, सहाबे किराम ने उसको जिना समझा है। तो कुछ नुसूस उसके बारे में है, मैं वो नुसूस आपके सामने रख देता हूँ। हजरत उकबा इब्ने आमिर रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, अला उखबिरकुम बित्तैसिल मुस्तआर, क्या मैं तुमको बताऊं कि मांगे हुए बने, तैसिल मुस्तआर का मतलब भाड़े का सांड, यानी जो बकरा होता है या सांड होता है जिसको पहले गाय को अगर वो प्रेग्नेंट करना है गाभिन करना है तो कुछ पैसा दे करके सांड से उसकी
हमबिस्तरी कराई जाती है, दोनों का मिलाप कराया जाता है। तो अल्लाह ने फरमाया मैं तुमको बताऊं भाड़े का सांड कौन है। हाँ, तो सहाबे करम ने कहा बिल्कुल अल्लाह के रसूल। तो अल्लाह ने फरमाया हुवल मुहल्लिल लअनल्लाहुल मुहल्लिला वल मुहल्ललला। अल्लाह ने फरमाया ये मुहल्लिल है, मुहल्लिल यानी हलाला करने वाला, जो जानबूझ करके एक औरत से इसलिए निकाह कर रहा है ताकि अपने पहले शोहर के लिए हलाल हो जाए। फरमाया हलाला करने वाला ये भाड़े का सांड है। फरमाया लअनल्लाहुल मुहल्लिला वल मुहल्ललहु, हलाला करने वाले पर भी अल्लाह की लानत है। और जिसके लिए हलाला किया गया है यानी जिस मर्द ने हलाला करवाया है उस पर भी अल्लाह की लानत है। हाँ अच्छा, एक बात मैंने कई लोगों से बताई और ये बात भी लोगों को समझ में आती। मैं आप लोगों को इस पर इतनी डिटेल से इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि हो सकता है ऐसे मसाइल आपकी नजर में भी आए। तो एक आम इंसान होने की हैसियत से आपकी जिम्मेदारी है, आपके पास ऐसा कोई मसला आ रहा है आपके खानदान में, मोहल्ले में, पहचान वालों में जिनसे ताल्लुकात हैं, पहला काम तो आप ये करें उसको किसी अहले हदीस सेंटर पर या दारुल इफ्ता में या आलिम के पास भेजें, या इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर है अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे मसाइल आते हैं। मैं सूबाई जमीयत अहले हदीस मुंबई में जो दारुल इफ्ता है वहां पर इफ्ता की जिम्मेदारी मेरी है फतवे लिखने की और मैरिज काउंसलिंग की, तो मेरे पास भी ऐसे मसाइल आते रहते हैं। आप मेरा नंबर ले लें, आप यहाँ सूबाई जमीयत अहले हदीस मुंबई का नंबर ले लें, ऐसा कोई भी मसला आपकी नजर में आए तो आप फौरन जो है उस आदमी को हमारे पास लेकर जाए, हम उसको इंशाअल्लाह ताला समझाएंगे। और मैं तो वल्ला ही मैं बहुत ये बात बहुत खुलूस से कह रहा हूँ ना कि मैं बहुत नेक परहेजगार अपने आप को नहीं समझता, पर मैं समझता हूँ कि कयामत के दिन अल्लाह ताला जब मुझसे पूछेगा क्या नेकी लेके आए हो, तो मैं बहुत इंशाअल्लाह ताला इस सुकून के साथ ये बात कहता हूँ कि अल्लाह ताला के सामने मैं ये पेश करूंगा कि अल्लाह ताला तेरी इतनी इतनी बंदियों की इज्जत मैंने बचा ली, इनको हलाला जैसी गंदगी से बचा लिया, उस खाई में गिरने से मैंने बचा लिया इनको, ये बहुत बड़ी नेकी का काम है। तो मैंने एक दिन जो है ना लोगों से बात की, कपल से बात की, जो अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास जो लोग आते हैं वो ये बोलते हैं कि मौलाना हम तो इसके लिए तैयार नहीं, मैं अपनी बीवी को वापस निकाह नहीं करूंगा चलेगा, लेकिन मैं ये तो नहीं कर सकता कि वो किसी और आदमी के साथ एक रात गुजार के आए फिर मैं उससे निकाह करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह लोगों को भी समझ में आती है, नहीं लोग इतना मिजाज जो है वो समझते हैं। तो एक बात मैंने बहुत सारे लोगों से कही कि भाई आप ये बताओ गलती तलाक दे करके तो मर्द ने की, तो हलाला कराना ही तो मर्द का कराओ भाई, उस औरत की क्या गलती है? बेशतर जो तलाक के मसाइल आते हैं उसमें देखने में आता है कि औरत से ज्यादा मर्द की गलती होती है, वजह भी जो है वो आमतौर पर मर्द का गुस्सा होता है, क्योंकि जो रुजू करने के लिए आते हैं जाहिर सी बात है कि उसमें मर्द को पता चलता है कि मैं इतना बड़ा मसला नहीं था कि मैं तलाक दे देता, तो गलती तो मर्द की है ना। शरीयत का जो उसूल है ला तज़िरु वाज़िरतु विज़्र उख़रा, किसी का बोझ कोई दूसरा नहीं उठाएगा, किसी की गलती की सजा किसी दूसरे को नहीं दी जाएगी, तो गलती करे मर्द और सजा दी जाए औरत को, ये खुद शरीयत के उसूल के खिलाफ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया लअनल्लाहुल मुहल्लिला, यानी दो हदीस में दो बातें आ गई। पहली बात तो यह कि अल्लाह के नबी ने उसको एक ताना दिया कि इस भाड़े का सांड है वो, जैसे बकरा बकरी को लेके जाया जाता है बकरे के पास या गाय को ले जाता है बैल के पास, सांड के पास, तो उसको ये उसके लिए एक मुजम्मत वाले फैन इंसान को जानवर से तशबीह देना खुद अपने आप में उसकी जो है वो उसकी बुराई है। और उसके बाद फिर अल्लाह के रसूल ने ऐसे पे लानत भेजी है और अल्लाह के रसूल सल्लम की लानत बहुत बड़ी बात है। इसी तरह से ये जो हलाला है ये तो अल्लाह ताला को धोखा देना है ना। हाँ ये हलाला क्या है, ये तो अल्लाह ताला को धोखा देना, यानी अल्लाह ताला ने जो निजाम रखा था वो तो ऐसा नहीं रखा है कि तुम हलाला करो। अल्लाह ने उसूली बात फरमाई है कि तीन वक्तों में अगर अलग अलग तलाक दे दी है अब रुजू का इख्तियार नहीं रह गया, तो एक चांस बताया अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला ने कहा कि ऐसे करके हलाल कर सकते हो। अब कोई अल्लाह को धोखा देने के लिए क्या कर रहा है, अल्लाह को धोखा देने के लिए क्या करता है वो कि चलो प्लानिंग से निकाह करा करके तलाक दिलवा देते, अल्लाह को धोखा देना है तो ये इसके बारे में। अच्छा ये बात इबन अब्बास से मरवी है, कहते जा अराजुलुन, ये सुनन सईद इबन मंसूर की रिवायत है, इमरान इबन हारिस असलम ही कहते हैं जा अराजुलुन इला इबन अब्बास, एक आदमी इबन अब्बास के पास आया, फकाल और उससे कहा इन अम्महु तल्लक सलासन, कि उनके चाचा ने तीन तलाकें दे दी हैं, यानी तीन तलाक दे चुकी अलग अलग मौके पे, फनदीमा, अब वो शर्मिंदा हैं, फकाल अम्मक असल्ला फअंदमहु, तुम्हारे चाचा ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की तो अल्लाह ने उनको नादिम कर दिया, वह अता अश शैताना फलम यजअल लहु मखरजा, और शैतान की
इताद की है तो शायद अल्लाह ताला ने उनके उनके लिए निकलने का कोई रास्ता नहीं रखा है। अब तीन तलाक दे दी, तलाक हो चुकी। قال أرأيت إن أنا تزوجتها عن غير علم منه أترجع إليه أترجع إليه। तो उन्होंने कहा कि अच्छा अगर ऐसा हो कि मैं अपनी चाची से जिनको तलाक हो चुका है उनसे बगैर उनके बताए निकाह कर लूं, उनको ना बताऊं कि मेरे पहले से प्लानिंग यह है कि मैं निकाह इसलिए कर रहा हूं कि तलाक दूंगा, हाँ पर मैं यही सोच करके निकाह कर रहा हूं कि चलो मैं निकाह कर लेता हूं और फिर उसके बाद मैं तलाक दे दूंगा ताकि मेरी चाची दोबारा मेरे चाचा के निकाह में जा सके। तो क्या ये औरत दोबारा जा सकती है अपने शोहर के पास, मेरे चाचा के पास? तो हजरत इब्न अब्बास ने फरमाया, मन युखादिउल्लाह अज़्ज़ वजल यक़्दहुल्लाह, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन को धोखा देगा अल्लाह उसको धोखा देगा। यानी साफ साफ ये जो इससे क्या पता चल रहा है कि हलाला करना ये अल्लाह ताला को धोखा देना है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से भी एक रिवायत मरी हुई, फरमाते हैं लअना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुहल्ली वल मुहल्लल, कि अल्लाह ताला की ये ऊपर वाली जो रिवायत थी वो उकबा इब्न आमिर से थी और ये रिवायत जो है वो अबू हुरैरा से है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अल्लाह ताला ने हलाला करने वाले और हलाला करवाने वाले दोनों पर लानत भेजी है। इसी तरह सुफियान सौरी हैं वो अब्दुल इब्न शरीक अलअमरी से रिवायत करते हो, कहते हैं समय तो इब्न आमर युसअल अन अमन तल्लक अमरातहु सुम्मा नदिमा फअराद अन यतज़व्वजहा रजुलुन युहल्लिलहा लहू फक़ाल लहु इब्न उमर किल्लाहु मा ग़ानी वलो मकथा 20 सना। देखिए इब्न उमर से ये रिवायत मरवी है कि उनसे पूछा गया अमन तल्लक अमरातहु सुम्मा नदिमा, जिसने अपनी बीवी को तलाक दे दी, यानी जाहिर सी बात है तीन तलाक दे दी, सुम्मा नदीमा फिर उसके बाद वो शर्मिंदा हुआ और वो चाह रहा है कि बीवी वापस आ जाए, तो अराद अन यतज़व्वजहा रजुलुन युहल्लिलहा लहू, तो वो चाहता है कि कोई आदमी उससे शादी कर ले ताकि उसके लिए हलाल कर दे। وقال له ابن عمر, तो इब्न उमर ने कहा किलाहुमा ज़ानी वलो मकसा 20 सना, फरमाए दोनों के दोनों जानी है चाहे 20 साल तक के साथ में। यानी इब्न उमर ये फरमा रहे हैं कि उस हलाले से भी वो औरत हलाल नहीं होगी अगर प्लानिंग से किया है, चाहे 20 साल निकाह में रहे वो दोनों के दोनों जानी माने जाएंगे। उबैसा बिन जाबिर अल असदी कहते हैं قال عمر بن الخطاب لا أوتي بمحلل ولا محلل له إلا رجمته, अगर मेरे पास कोई हलाला करने वाला या हलाला जिसके लिए किया गया है वो लाया जाएगा मैं उसको रजम करूंगा। रजम किसकी सजा है? रजम तो हलाला करने वाले, रजम जो है वो जिना करने वाले की सजा है ना। यानी इब्न हजरत उमर इब्नुल खत्ताब कोई छोटे मोटे इंसान नहीं है, उमर इब्नुल खत्ताब ये समझ रहे हैं कि हलाला करने वाला और कराने वाले ये जानी है और उसकी सजा क्या दे रहे हैं कि मैं रजम कर दूंगा, उसको निकाह मान ही नहीं रहे। तो इसलिए मैंने कहा कि अगर वो कर भी ले निकाह हलाला तो भी वो निकाह हो गई नहीं, वो प्लानिंग से निकाह, ऐसा निकाह शरीयत में वैलिड ही नहीं है। निकाह शरीयत में वो होता है कि आदमी ये सोच करके करे कि मुझे हमेशा के लिए रखना है, नहीं जमा छोड़ दिया वो अलग बात है, पर वो कर ही ये सोच करके रहा है कि मुझे छोड़ना है तो ये तो मुता हो गया। मुता में ये होता है कि आदमी थोड़े देर के लिए निकाह करता है, जैसे शिया हजरात करते हैं कहीं चले गए तो 2 दिन के लिए 3 दिन के लिए निकाह कर लिए, तो मुता है, ये तो निकाह ही नहीं। मुता में बुनियादी तौर पर यही होता है कि इंसान वक्ती तौर पर निकाह करता है, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज करता है वक्ती तौर के, तो कॉन्ट्रैक्ट करके कि मैं 3 दिन में तलाक दे दूंगा। तो बहरहाल हलाला शरीयत में जो हलाला मुरवजा है उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। शरीयत ने जो बताया है वो एक बहुत ही मुख्तलिफ चीज है। अच्छा बेशतर हलाले की केसेस वो होते हैं ना जिसमें सही तरीके से तलाक नहीं दी गई होती, इसलिए मैं बार बार ये बोलता हूँ कि तलाक से अगर माशरे को बचाना है तो तलाक के बारे में मालूमात फराहम करना बहुत जरूरी है। बेशतर तलाकें इसलिए होती है क्योंकि लोगों को तलाक देने का तरीका नहीं पता है, इसलिए बहुत जरूरी है कि लोगों को तलाक का तरीका बताया जाए, जुम्मा के खुतबों में बताया जाए, दुरूस में बताया जाए उस पर, बल्कि अब थोड़ा सा और लगता है, वरना मैं तो समझता हूँ कि निकाह के वक्त ही बच्चे को बच्चियों को बताया जाए कि तलाक कैसे दिया जाता है। जितना आप बताएंगे कि तलाक कैसे दिया जाता है तलाक उतनी ही कम होगी, क्योंकि लोगों को पता नहीं तलाक कैसे दिया जाता है तो लोग तलाक दे देते हैं समझ नहीं पाते हैं, 3-3 तलाकें दे देते हैं समझ नहीं पाते हैं। मैं मतलब बहुत मरतबा ऐसा होता है मैं किसी को मौजू देता हूँ कि भाई मुझे तलाक पर बोलना है, तो लोग को लगता है क्या बोलने की जरूरत है, लोगों को तो पता ही तलाक कैसे दी जाती है। लोगों को नहीं पता तलाक के बेसिक मसाइल भी लोगों को नहीं पता, इसको लोगों को बहुत होशियार करने की जरूरत है। और आप कम से कम इतना करें कि जो वीडियोज हैं उलमा के दुरूस हैं तलाक के तरीके पे उसको आम करें, आप किसी मस्जिद के जिम्मेदार हैं तो अपनी मस्जिद में तलाक पे बाकायदा कोर्स रखवाएं, स्कूल्स में कोर्स रखवाए जाए तलाक पर,
कॉलेजेस में लोगों को, जो मुसलमान कॉलेजेस हैं वहां पर बताया जाए कि तलाक का क्या दर्जा शरीयत के अंदर रखा गया, ये बहुत जरूरी चीज है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आगे फिर से जो है वो तलाक ही के बारे में गुफ्तगू शुरू हो रही है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वइज़ा तल्लक्तुमुन निसाअ फबलग़ना अजलहुन्ना फअम्सिकुहुन्ना बिमारूफिन औ सर्रिहुहुन्ना बिमारूफ। जब तुम औरतों को तलाक दो, फबलग़ना अजलहुन्ना, और वो अपनी अजल को पहुंच जाए। अजल का मतलब होता है इद्द, तो बलगना अजलहुन्ना का मतलब उलमा ने बयान फरमाया क़ारबना अजलहुन्ना, यानी उनकी इद्दत खत्म होने वाली है। फअम्सिकुहुन्ना बिमारूफिन औ सर्रिहुहुन्ना बिमारूफ, तो उनको या तो मारूफ तरीके से रोक लो या तो मारूफ तरीके से छोड़ दो। अब यहाँ पे फिर से रजाई तलाकी के बारे में कुछ अहकाम बयान हो रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया फअम्सिकुहुन्ना बिमारूफ। अच्छा, इमसाक को यानी रखने को छोड़ने से पहले जिक्र किया गया, तो पता ये चला कि शरीयत ये चाहती है कि छोड़ो मत, शरीयत ये चाहती है कि कोशिश करो कि रखी लो निकाह में, पर रखना भी है तो कैसे रखना है, बेमारूफिन, मारूफ तरीके से। मारूफ के दो मानी होते हैं, एक माना तो ये होता है जो शरीयत ने जिसको मारूफ कहा है, यानी जिसको आप जानते हैं कि शरीयत ने जो अहकाम नाफिज किए हैं, औरत के जो हुकूक अल्लाह ताला ने तय किए हैं, अगर आपको ये लगता है कि आप हुकूक अदा करेंगे, आप उसका खाने का, उसके पानी का, रिहाइश का, इलाज का और कपड़ों का बंदोबस्त करेंगे जो जो है, और दूसरा जो हम आपके उर्फ में आपके समाज में जो औरत का, मैं बार बार ये बात बताता हूँ कि जो हुकूक है मियाँ बीवी के आपस में एक दूसरे पर, उसका बहुत सारा जो मर्जा है वो उर्फ है। मर्जा उर्फ है का मतलब क्या होता है कि शरीयत में एक एक डिटेल नहीं आई है कहीं कुरान हदीस में कि औरत को क्या क्या दिलाना जरूरी है। आप जिस सोसाइटी में रहते हैं, जो आपकी क्लास है, आपकी सोसाइटी में आपके क्लास के हिसाब से एक औरत को किस किस्म की सहूलियात फराहम की जाती हैं, ये सोसाइटी से तय होगा। मतलब किस तरह के घर में आपको रखना चाहिए, आपको ये आपने शादी की, आप फ्लैट में रहते हैं, अल्लाह ताला ने आपको वसत भी दी है, और आप ले जाकर के किसी झोपड़पट्टी में छोड़ करके आ जाए औरत को, ऐसा नहीं चलेगा। आपको अपनी क्लास के हिसाब से, अपने सोसाइटी के लेवल के हिसाब से आपको देना पड़ेगा, उसको रिहाइश का इंतजाम करना पड़ेगा, कपड़े वैसे उसको दिलाने पड़ेंगे जो आपके सोसाइटी में, जो आपकी क्लास है, उसको घर के सामान, अब घर में ये थोड़ी ना हदीस के अंदर आएगा कि उसको वॉशिंग मशीन दिलाना है या फ्रिज दिलाना है, या कोई बोले कहा हदीस में क्या लिखा है वॉशिंग मशीन दिलाओ या फ्रिज दिलाओ, तो भाई आपकी सोसाइटी में एक औरत को या आपके खानदान में, आपके इर्द गिर्द में जो जितना आपकी हैसियत है, उस हैसियत के लोग अपनी बीवियों को क्या फराहम करते हैं, ये बदलता रहेगा, ये इलाके के हिसाब से, जमाने के हिसाब से बदलता रहेगा। तो उसके एतबार से आपको वो सहूलत उसको फराहम करनी है। डिलीवरी करानी है तो फिर भाई औरत की डिलीवरी जो है आपकी सोसाइटी में कैसी कराई जाती है। अब आप पैसे वाले माशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको वसत दी है और आप ले जाके किसी सरकारी अस्पताल में डाल दें, तो अगर आपकी सोसाइटी में ऐसा नहीं चलता है और आपके खानदान में, आपके माहौल में एक अच्छे डॉक्टर से डिलीवरी कराई जाती है, तो आपको वहां डिलीवरी करानी पड़ेगी, वहां से इलाज कराना पड़ेगा। तो ये उर्फ से तय होता है। उर्फ का मतलब जिसको लोग समझते हैं, जानते हैं आपकी सोसाइटी में क्या चलता है। अब ये क्लास टू क्लास चेंज होता रहेगा, बहुत नीचे कोई झोपड़पट्टी में रहने वाला है वैसी बीवी जाए तो वो मुतालबा नहीं कर सकती है कि मुझे किसी जो है वो फाइव स्टार हॉस्पिटल में जाकर के मेरी डिलीवरी कराना है, इलाज कराना है, या मुझे बंगलों में रखना है। वो आप, हर इंसान की क्लास अलग होती है, इसलिए ये मारूफ का लफ्ज जो है ना वो बहुत अहम है, और हुकूक के जिन में ये बात बहुत बार बार आएगी कि मारूफ तरीका यानी जो आपकी सोसाइटी में चलता है, सोसाइटी के लोग जानते हैं कि कैसे सहूलियात फराहम की जाती हैं। तो अगर तुमको ये लगता है कि जो मारूफ शरीयत ने रखा है और जो समाज में मारूफ है, उस हैसियत से तुम बीवी को अपने पास रख सकते हो, फअम्सिकुहुन्ना, तो उनको ठहरा लो, रोक लो, मत जाने दो। शरीयत असल में चाहती है कि तलाक ना हो, इसलिए अम्सिकुहुन्ना पहले का। लेकिन अगर तुमको ये लगता है कि नहीं रख सकोगे, कोई ऐसा मिजाज में खराबी आ गई है कि आप नहीं बर्दाश्त कर पा रहे हो, सर्रिहुहुन्ना बिमारूफ, तो मारूफ तरीके से उसको छोड़ दो। यानी तोड़ना भी बाज मरतबा रखने से ज्यादा बेहतर ऑप्शन होता है। बाज मरतबा रिश्ता साथ में रखने से बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं, इंसान अपनी हो सकता है कि नफसियाती तकलीफ महसूस कर रहा हो उस बीवी से, या बीवी वाकईतन इतनी नाफरमान हो कि आदमी ना उसके लिए मुमकिन हो हुकूक अदा करना, तो अच्छे से छोड़ दो। तलाक को इतनी कोई बुरी चीज नहीं है। हमारे माशरे में वे खराबी ये भी कि तलाक को एकदम इंतहाई बुरा समझ लिया गया। तलाक फी नफसी बुरी नहीं है, कभी कभी तलाक में ही खैर होता है।
कभी कभी तलाक में ही खैर होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी बाज़ बीवियों को मतलब तलाक दी है, तो तलाक फी नफ्सी ही बुरी चीज नहीं है। वो जो हदीस सुनाई जाती है अब गजुल हलाली इलाल्लाही अत्तलाक, कि हलाल में अल्लाह के यहाँ सबसे नापसंदीदा चीज तलाक है, ये हदीस अल्लाह के नबी से साबित नहीं है। तलाक मकरूह भी हो सकती है, तलाक हराम भी हो सकती है, तलाक वाजिब भी हो सकती है, मुस्तहब भी हो सकती है, तलाक की हर तरह की किस्में हो सकती हैं। बीवी को ने कोई जो है वो आपके साथ नाफरमानी नहीं की, फिर भी आप उसको तलाक दे रहे हैं तो वो मकरूह तलाक है, और अगर बीवी हालत हैज में आप तलाक दे रहे हैं तो वो हराम तलाक है, और नॉर्मली जो है वो बीवी बहुत नाफरमान तो नहीं है लेकिन ठीक है, कोई आपका मिजाज नहीं मिल पा रहा उससे आप तलाक दे रहे हैं तो वो मुबाह तलाक है। तो तलाक के बहुत सारे आकाम सिचुएशन के हिसाब से चेंज होते रहते हैं। अलल इतलाक बगैर किसी कैद के ये कहना कि तलाक फी नफ्सी ही बुरी चीज है, अपने आप में बुरी चीज है, ये नहीं। जो चीज शरीयत में हलाल है वो बुरी नहीं हो सकती है, वो एक ऑप्शन के तौर पे हमेशा जिंदा रहना चाहिए। आप देखते हैं कि जिन माशरों में तलाक को मुश्किल बना दिया जाता है वहां औरतों पर और जुल्म होता है। आदमी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स कर रहा है, आदमी ने दूसरी बीवियों से ताल्लुकात बना के रखे हैं और छोड़ नहीं रहा क्योंकि तलाक पॉसिबल नहीं रह गई है, मुश्किल हो गई है तलाक। बल्कि यूरोपियन सोसाइटी में जिना के आम होने की बहुत बड़ी वजह तलाक का मुश्किल होना, यानी वहां तो तलाक को इतना मुश्किल बना दिया गया है कि आदमी तलाक दे रहा है तो उसको अपनी आधी प्रॉपर्टी अपनी बीवी के नाम करनी पड़ रही है, और अगर जिना कर रहा है गर्लफ्रेंड बना करके रखा हुआ है तब उतने हुकूक नहीं है। तो अब ये हो रहा है कि मर्द हजरात गर्लफ्रेंड ही बना के रख रहे हैं तलाक जो है, ताकि तलाक के वक्त उसको इख्तियार ना मिल जाए। अभी रोनाल्डो के बारे में आया कि 5-5 बच्चे उसके हो चुके हैं और वो भी अभी भी ये सोच रहा है कि मैं शादी करूंगी नहीं करूँ, क्योंकि शादी करने के बाद औरत के पास इख्तियार बहुत ज्यादा आ जाते हैं, फिर डिवोर्स के वक्त बहुत ज्यादा सेटलमेंट में उनको पैसा देना पड़ता है। तो तलाक को मुश्किल बनाने से क्या होता है, आदमी सोचता है जिना ही कर ले जिना, क्योंकि गर्लफ्रेंड के तो कोई हुकूक इतने नहीं है, गर्लफ्रेंड से तो जब चाहे जब ब्रेकअप कर ले, औरत से तलाक देने की भी बहुत मुश्किल है और उसके बाद उस पर खर्च भी बहुत आ रहा है। तो तलाक मुश्किल करने की वजह से जिना आम होता है, फिर आदमी निकाह ही नहीं कर रहा है ना कि निकाह कर लूंगा फिर अगर छोड़ना चाहूंगा तो बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो इससे बेहतर है गर्लफ्रेंड बना के रखूं, जब मूड हुआ ब्रेकअप कर लिया। तो इसलिए हमारी शरीयत ने, क्योंकि जिना से माशरे को बचाना चाहे ना, तो हमारी शरीयत ने तलाक को जो है ना वो एक ऑप्शन के तौर पे आसान रखा है। हमारे माशरे में जैसे निकाह मुश्किल होना एक बड़ा मसला है, वैसे तलाक का मुश्किल होना भी बड़ा मसला है। शरीयत ने तलाक को मुश्किल नहीं किया, कभी हो सकता है कि मतलब ये शरीयत चाहती नहीं कि तलाक, लेकिन हो सकता है कि कभी तलाक ही एक बेहतर ऑप्शन, दो लोगों की जान छूट जाए हो सकता है, जरूरी भी नहीं कि दोनों बुरे थे, हो सकता है दोनों अच्छे हो पर मिजाज नहीं मिल रहा दोनों का आपस में, दो लोग हैं दोनों जिद्दी हैं, दो जिद्दी लोगों का रिश्ता कभी भी अच्छा कामयाब नहीं होता है। अगर एक आदमी कॉम्प्रोमाइज, दोनों में से कोई कॉम्प्रोमाइज करना नहीं जानता, रिश्ते चल नहीं पाते, तो जरूरी नहीं कि तलाक हुआ है तो दो लोग बुरे ही है, हो सकता है दोनों अच्छे हो पर मिजाज नहीं मिल पा रहा। तो तलाक एक जायज ऑप्शन के तौर पर बाकी रहना ये शरीयत चाहती कि वो बाकी रहे, पसंदीदा मतलब ये कि ठीक है बेहतर यही है कि रिश्ता ना टूटने पाए, इसलिए फार्म से खून ना पहले का कि रोक लो, लेकिन बहरहाल एक ऑप्शन ये रखा है कि अगर रोकने जैसा हालात नहीं दिख रहे हैं, फसबरी हूं ना भी मारूफ, तो अच्छे तरह से छोड़ो, यानी तोड़ते हुए भी रिश्ता कोशिश करना चाहिए कम से कम डैमेज हो, डैमेज तो होगा, इमोशनल एक नुकसान होता है, एक औरत के साथ आदमी रह चुका है, जिस्मानी ताल्लुक कायम कर चुका है, औरत के साथ उसके एक अलग अलग सतह की, पांच लोगों को सकते ना हो पर नॉर्मली इंसान ये कि भी एक औरत है उसके साथ रहा है तो औरत के लिए एक इमोशनल एक ताल्लुक था, वो इमोशंस पे तो उसके असर पड़ेगा, मर्द के लिए अभी आसान नहीं होता है, लेकिन बाज मरतबा दूसरे इतने सारे मसाइल होते हैं कि आदमी को बर्दाश्त करना पड़ता है। तो कोशिश करो कम से कम डैमेज हो, कम से कम यानी अच्छे से अलग हो जाओ, बात करके अलग हो जाओ, इसलिए शरीयत ने कहा कुछ ना कुछ दे दो उसको जाते हुए। और जो मैं बार बार ये बात कहता हूं कि छोड़ने के बाद भूल जाओ एक दूसरे को, जस्टिफाई मत करो अपने फैसले, वही तलाक आदमी जो है वो तलाक देता है तो जस्टिफाई करने के लिए 10 तरह के इल्जाम सबको बयान कर रहे हैं, ऐसे ऐसी ऐसी इसलिए मैंने तलाक दे दी, क्यों उसको बदनाम कर रहे हो भाई, हो सकता है कोई दूसरे आदमी से शादी कर ले, तुम बदनाम करोगे तो उसके लिए दूसरा निकाह मुश्किल हो जाएगा, औरतें भी कर दी खुला ले लिया तो 10 जगह बयान कर लिए। अपने फैसले को जस्टिफाई करने के लिए दूसरी की इज्जतें मत उछालो, साथ में थे और नहीं चला तो अलग हो गए, ये लोग समाज का भी मिजाज गलत होता है, तलाक हो गई तो बार बार कुरेद के पूछेंगे क्यों तलाक दी, तो क्यों बताया भाई, अगर कोई औरत में ऐप भी था तो हमसे कहा गया ऐप छुपाओ ना, तो ऐप क्यों बताया जाए औरत में क्या ऐप था, क्यों आप जाके किसी से पूछते हैं कि क्यों तलाक दे दी,
हाँ अगर सुलह करानी थी तो अलग बात है, वरना सिर्फ मजे लेने के लिए क्यों पूछ रहे कि क्यों तलाक दे दी, या किसी औरत से क्यों पूछना है कि उसने क्यों खुला ले लिया। कोई ऐब रहा होगा, ऐब अगर है भी तो क्यों बताए वो आपको कि उसकी बीवी में क्या ऐब था इसलिए उसने तलाक दे दी, या उसके शौहर में क्या ऐब था जो उसने खुला लिया, वो आपको क्यों बताया भाई ऐब के बारे में, तो ये ऐब को छुपाना चाहिए ना। हम असल में हमारा मिजाज दीनदाराना नहीं रह गया, यानी सामाजिक एतबार से जो हम हमारा मिजाज है ना वो उसमें दीन बहुत कम है। इबादतों में तो हमारी दीन है, समाज में हम बिल्कुल जो है वो एक दीन से अलग हो गए, उसका नुकसान ही होता है जो हमको बर्दाश्त करना पड़ता है। शरीफ आदमी वो है ना चुप हो जाए वो, मैं समझता हूँ ऐसे लोग बहुत अजीम है जो तलाक दे करके खामोश हो जाते हैं, नहीं बता रहे किसी को क्यों तलाक दी है, उसकी जिंदगी है वो अपना जिए, मेरी जिंदगी में अपना जीऊँ, ये बहुत एक इंसान की शराफत और उसकी डिग्निटी और उसके वकार की अलामत है। और यही मामला औरत का भी है, ठीक है नहीं जमा हो गया अलग खुला, इसलिए मैं समझता हूँ अल्लाह रसूल ने जो तलाक दिया है वो एक बहुत बड़ा जो है दलील है कि भाई ठीक है कभी हो सकता है नहीं जमे, अल्लाह रसूल ने भी अपनी बाज अजवाज को तलाक दिया है, तो उसमें एक आदमी का दलील है कि ठीक है कभी हो सकता है कि तलाक देना पड़े आदमी, कोई मसला ऐसा हो सकता है, नबी ने दिया तो हो सकता है कि आम इंसान भी अगर दे दे तो कम से कम उसके पास एक सहारा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दिए। तो ये जो मिजाज है ये नहीं होना चाहिए, अल्लाह ने फरमाया मारूफ तरीके से अलग करो, अच्छे तरीके से अलग करो, वला तुम सिकुहुन्ना ज़िरारन लितअतदू, और उनको ये रोक करके मत रखो तकलीफ पहुंचाने के लिए, अगर रोक रहे हो तो तुम्हारी नीयत ये होनी चाहिए कि मैं अच्छे से रखूंगा, इसलिए रोक करके रखा है कि नहीं जाने नहीं दूंगा, इसको सताऊंगा और परेशान करूंगा। हाँ बाज मरतबा ये क्यों होता है परेशान करना कि नहीं तलाक दे रहे हैं ना तो उसका महर हाथ से जा रही है, तो बाज मर्द क्या सोचते हैं इसको इतना टॉर्चर करो इतना टॉर्चर करो कि खुद खुला ले ले तो मेरी महर बच जाएगी। बहुत सारे इलाकों में तो मुसलमानों के यहाँ ये हो गया कि महर इतनी देती नहीं कि आदमी को डर हो, 5,000 रुपया महर बांधी तो क्या डरेगा उसके लिए। हाँ लेकिन पुराने अदवार में क्या होता था महर ज्यादा होती थी, तो बाज मरतबा आदमी अपना महर अभी भी हिंदुस्तान के बाज इलाकों में है मतलब 5 तोला 10 तोला 15 15 तोला तक के लोग महर बांधते हैं, तो उसमें ये होता है कि आदमी को डर होता है कि अगर मैंने तलाक दी तो फिर तो महर मुझे देना पड़ेगा, तो वो तलाक नहीं देते टॉर्चर करते हैं औरत को। हाँ जिस्मानी तौर पे टॉर्चर कर रहे हैं जहनी तौर पे टॉर्चर कर रहे हैं, चाहते हैं मैं रखना नहीं चाहते खुद भी पर तलाक इसलिए नहीं दे रहे हैं कि महर भी हाथ से चला जाएगा, तो उसको टॉर्चर कर रहे होते हैं ताकि वो खुद खुला ले ले और महर मेरा बच जाए, ये हराम है। अगर ऐसा करके आदमी महर बचा भी ले तो उसके ऊपर वो हराम है। वला तुम सिकुहुन नजीरार इतादू, तकलीफ देने के लिए उनको मत रोको, यानी कहा ना हम सिकून ना उनको रोको, पर रोकने के लिए क्या होना चाहिए मारूफ तरीके से रोको, तकलीफ देने के लिए उनको मत रोको, लितअतदू ताकि तुम अल्लाह की हदों को क्रॉस करो, अल्लाह ताला की हदूद को तोड़ो, यानी लाम यहाँ पे आकिबत के लिए यानी तुम्हारा मकसद हो अल्लाह ताला की हदों को तोड़ना, वमन यफअल ज़ालिका फ़क़द ज़लम नफ़सा, और जो ऐसा करेगा वो गोया कि अपनी नफ्स पे उसने जुल्म किया यानी उसने गुनाह किया। वला तत्तखिज़ू आयातिल्लाहि हुज़वा, और अल्लाह ताला की आयतों को मजाक मत बनाओ, अल्लाह ताला की आयतों को मजाक मत बनाओ मतलब ये अहकाम है इनका लिहाज करना है, ये उसूल अल्लाह ताला ने इसलिए नाजिल किए ताकि इनके मुताबिक लोग अपनी जिंदगी गुजारें, तो जो इनके मुताबिक जिंदगी नहीं गुजारते वो अल्लाह की आयतों का मजाक उड़ाते हैं, इसलिए उलमा ने इसमें शामिल किया जो एक साथ 3 तलाक दे दिया। क्यों दिया भाई 3 तलाक, अल्लाह ताला ने जब एक उसूल बताया है कि तलाक एक मरतबा देना है फिर उसके बाद रुजू करने के बाद तलाक देना है, तुम एक साथ क्यों 3 तलाक दे रहे हो, ये अल्लाह ताला की आयत के साथ मजाक है। उलमा ने बाकायदा जिक्र किया कि ये एक मजलिस की 3 तलाक ये अल्लाह ताला के साथ मजाक है, और इस मामले में अहले हदीस और अनाफ में कोई इख्तिलाफ नहीं कि एक मजलिस की 3 तलाक हराम है, हराम होने में कोई इख्तिलाफ नहीं है, इख्तिलाफ इसमें है कि वाकई होगी कि नहीं होगी, वो कहते हैं वाकई हो जाएगी, अहले हदीस कहते हैं वाकई नहीं होगी, पर अहनाफ और अहले हदीस दोनों इस बात पर मुत्तफिक हैं, तकरीबन शवाफी क्या नहीं लेकिन अहनाफ और अहले हदीस का तो मैं जानता हूँ कि इस पर मुत्तफिक है कि एक मजलिस की 3 तलाक हराम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन के साथ खिलवाड़ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयात का मजाक बनाना है। तो एक तो तलाक के पस मंजर में और वैसे भी अल्लाह की आयतों का मजाक बनाना, यानी जो भी आयात हो आयात कौनिया भी हैं आयात शरिया भी हैं तो उनका मजाक बनाना ही, आसमान जमीन बारिश ये सब भी अल्लाह ताला की निशानियां हैं, इंसान अल्लाह ताला की आयात में से एक आयात है, तो किसी इंसान का भी मजाक उड़ाना अगर उसकी कोई शक्लो शबाहत बुरी है या उसके कलर का मजाक उड़ाना ये भी अल्लाह की आयात के साथ मजाक उड़ाना है। हाँ कोई आदमी नाटा है तो उसके नाटेपन का मजाक उड़ाना, कोई मोटा है तो उसके मोटेपन का मजाक उड़ाना, बॉडी शेमिंग जिसको हम कहते हैं, हाँ या किसी की शक्लो सूरत में कोई ऐसी बात है जो आपको ऐब लगती है तो उस पर मजाक उड़ाना ये भी अल्लाह की आयात, क्योंकि वो इंसान भी क्या अल्लाह की निशानी है,
तो वो भी अलग अलग ही आयात का मजाक उड़ाना है। और कुरानी जो आयात हैं, शरीयत के जो हकाम हैं, उनका मजाक उड़ाना भी क्या है, बल्कि उलमा ने कहा है कि कुफर के बहुत सारे दराजात हैं, है ना। एराज यानी कोई सुन ही नहीं रहा है अल्लाह ताला के अहकाम, वो भी एक है। शक जो है वो भी एक तरह का कुफर है, निफाक भी एक तरह का कुफर है, इनकार भी एक तरह का कुफर है। तो उलमा ने कहा है सबसे आला दर्जे का कुफर क्या है, मजाक उड़ाना। यानी इनकार भी कुफर है ना, कि मना आदमी इनकार की ये सही नहीं है, या शक में चक पड़ा हुआ ये भी कुफर है, या सुन ही नहीं रहा, हाँ ना कुछ नहीं बोला ये भी कुफर है। पर सबसे ऊंचा दर्जे का कुफर कौन सा है, सबसे गंदा कुफर कौन सा है, कि आदमी मजाक उड़ा रहा है, कुरान का मजाक उड़ा रहा है, हाँ नमाज का मजाक उड़ा रहा है, बाज मरतबा लोग रोजे का मजाक उड़ाते हैं। आजकल लोग जुमला बहुत चलता है ना, 100 चूहे खा करके बिल्ली हज को निकली, हज का मजाक उड़ा रहे, हाँ भाई क्या 100 चूहे खाने के बाद, मतलब 100 लोगों का कत्ल करने के बाद अगर एक आदमी की तौबा कबूल हो सकती है, तो अगर किसी ने कोई गुनाह किया तो हज नहीं करे ताकि अल्लाह ताला उसके गुनाहों को माफ फरमा दे। बहुत मरतबा हम अल्लाह की आयतों का, अल्लाह की शरीयत का मजाक उड़ा रहे होते हैं, हमको खुद नहीं पता होता है। तो फरमाया वला तत्तखिज़ू आयातिल्लाहि हुज़्वा, हुज़्वा इस्तेहज़ा इसी से बनाए कि अल्लाह ताला की आयतों का मजाक मत बड़ा। वस्कुरु नेमतुल्लाहि अलैकुम, और अल्लाह की नेमत याद करो। वमा अंज़ला अलैकुम मिनल किताबि वल हिक्मा, और अल्लाह ने तुम पर किताब और हिकमत नाजिल की, कितनी अल्लाह ताला की बड़ी नेमत है। हाँ लोग अंधेरे में हैं, आप सिर्फ तलाकी के मसाइल देखे ना, हमारी शरीयत ने अल्हम्दुलिल्लाह कितना प्यारा निजाम हमको दिया है, हमको कोई अपनी अकल लगा करके नहीं सोचना है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने शरीयत की रोशनी नाजिल कर दी है। हम एकदम अल्लाह ने जो फरमाया कि तरक्तुकुम अलल महज्जतिल बैज़ा लैलुहा कनहारिहा, तुमको हम एक रोशन शाहरा पर छोड़ करके जा रहे हैं, उसकी रातें भी दिन के मानिंद हैं। अल्लाह के नबी ने कितना बड़ा अल्लाह का एहसान है, ये अल्लाह की नेमत है। शुक्रगुजार बंदा वो है जो अल्लाह की नेमतों को याद करता है, इसलिए वस्कुरु नेमतुल्लाह, अल्लाह की नेमत को याद करो। याद करने में है कि दिल में भी याद करें, जबान से भी याद करें, याद दोनों तरह से होता है। तो खासतौर पर दीन की नेमत और हर नेमत शुक्रगुजारी के लिए ये बहुत जरूरी है कि आदमी नेमत की कदर करे, उसकी वैल्यू दिल के अंदर हो। अगर दिल में वैल्यू नहीं है नेमत की, तो नेमत की कोई कदर ही नहीं करेगा, फिर शुक्र ही नहीं करेगा। अगर आप किसी नेमत की वैल्यू ही नहीं जानते तो आप शुक्र क्या करेंगे। तो शुक्र का आगाज कैसा होता है, जिक्र नेमत से, दिल में नेमत को याद करना, जबान से भी जिक्र करना चाहिए। हाँ अम्मा भी नेमत रब्बिका फहद्दिथ, अपने रब की नेमत का जिक्र करो, इस्लाम की नेमत का भी जिक्र करो। अल्हम्दुलिल्लाह हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह, सारी तारीफ अल्लाह के लिए जिसने हमको हिदायत दी, अल्लाह हिदायत नहीं देता तो हमको हिदायत नहीं मिलती। तो अल्लाह की नेमत को याद करो, और ये कि उसने तुम पर किताब नाजिल की, कितनी बड़ी नेमत है ये। अल्लाह ने अपने कलाम से तुमको नवाजा, अल्लाह ने तुमसे गुफ्तगू की है, अल्लाह ने अपना पैगाम तुमको भेजा है, अल्लाह ने अपना खत भेजा है तुमको, ये इससे बड़ी दुनिया में कोई नेमत ही नहीं है, इससे बड़ा कोई एहसान ही नहीं है। इसलिए जब रहमतों का जिक्र आया सूरह रहमान में, तो सबसे पहले अल्लम अल कुरान का जिक्र किया, तखलीक का जिक्र भी बाद में किया, खलक अल इंसान पहले का, अल्लम अल कुरान, ये सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की, अल्लाह ने कुरान दिया तुमको। तुम इस बात को समझो कि इससे बड़ा और कोई एहसान ही नहीं कि अल्लाह ने तुमसे गुफ्तगू की है, तुमको किसी चीज का हुक्म दिया, किसी चीज से रोका है, बल हिकमा और हिकमतें नाजिल की हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीसें हैं वो भी अल्लाह ताला की नेमत है ना, क्योंकि हिकमत से क्या मुराद होता है, सुन्नत, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। यईज़ुकुम बिह, और अल्लाह इससे तुमको नसीहत करता है। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, यानी नसीहत का असल जरिया क्या है, किताब और सुन्नत। अगर किसी को नसीहत करनी है तो उसको किताब और सुन्नत से नसीहत करनी चाहिए। ये भी एक बड़ी अहम बात है कि हम किससे, कहानियां, खुराफात, मिसालें दुनिया भर की, उनसे हम नसीहत करते हैं। हालांकि नसीहत का असल मवाद आपको कहाँ मिलेगा, मिनल किताबी वल हिकमा, अल्लाह की किताब में और हिकमत में, ये असल नसीहत इनसे होनी चाहिए। हमारे यहाँ झूठे किस्से, कहानियां, मौजू, मनगढ़ंत रिवायात, उनसे नसीहतें की जाती है। हाँ बाज लोग तो नसीहत के लिए फिल्में देख रहे हैं आजकल, ईमान बढ़ाने के लिए सीरियल, वेब सीरीज देख रहे हैं, क्या वो उर्तुगरुल गाजी, हाँ यानी हम इस दर्जे में गिर गए हैं कि हमको कुरान हमारे ईमान बढ़ाने के लिए काफी नहीं, हदीसें हमारे ईमान बढ़ाने के लिए काफी नहीं, अब हमको फिल्में देखनी पड़ेगी ईमान बढ़ाने के लिए। अब यही है, मतलब ये दर्जा हमारा आ गया है, उर्तुगरुल गाजी देख के हमारा ईमान बढ़ेगा, हाँ कुरान सुन्नत से ईमान नहीं बढ़ेगा, कुरान और सुन्नत हिदायत के लिए काफी नहीं। बड़े बड़े भाई इस्लामी स्कॉलर कहने वाले वो प्रमोट कर रहे हैं उर्तुगरुल गाजी को और उस तरह की वेब सीरीज को,
तो अब ईमान बढ़ाने यानी कुरान सुन्नत काफी नहीं रह गया हमारी ईमान बढ़ाने के लिए, अब हमको फिल्मों का और म्यूजिक का और खवातीन जिसमें हो उन सब जो है वेब सीरीज का सहारा लेना पड़ेगा अपने ईमान के, उससे नसीहत मिलेगी। जिसके लिए कुरान और सुन्नत जिसकी नसीहत के लिए काफी ना हो, दुनिया की कोई चीज फिर उसकी नसीहत के लिए काफी नहीं होगी। हमको क्या बताया गया कि अल्लाह ताला तुमको नसीहत कैसे करता है, कुरान और सुन्नत से तुमको नसीहत करता है। कुरान और सुन्नत नसीहत के लिए काफी, अगर कुरान और सुन्नत नसीहत के लिए काफी नहीं तो फिल्मों से तो कोई नसीहत और इबरत और मुआज़त नहीं मिलने वाली। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह से डरो, वअलमू अन्नल्लाह बिकुल्ली शैइन अलीम, और जान लो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हर शय को जानने वाला है। जो खास तौर पे जो है वो, क्योंकि ये रिश्तों के पस मंजर में बात आ रही है, तो कभी कभी ऐसा होता है ना मियाँ बीवी का रिश्ता, आदमी जो भी जुल्म कर रहा है औरत पे कोई नहीं देख रहा, पर अल्लाह से डरो, अल्लाह देख रहा है। अल्लाह ने इन जिम्मेदारियों को हुदूदुल्लाह करार दिया है। हो सकता है ससुराल वाले ना देख रहे हों, हो सकता है बीवी बेचारी मजबूर है, वो किसी से बोल नहीं पा रही, तो जरी मत हो जाओ, अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। हो सकता है बीवी टॉर्चर कर रही होती है, बाज मरतबा फिजिकली ना कर रही हो तो इमोशनली मेंटली बहुत टॉर्चर करती हैं औरतें। इवन कितने केसेस आते हैं जिसमें आदमी इतना टॉर्चर हो रहा होता है कि वो खुदकुशी तक करने पर आमादा हो जाता है। हो सकता है दूसरे लोगों को वो ना बता पा रहा हो, अंदर ही अंदर कुड़ रहा हो, पर ऐसी औरत सोचे कि वो अपने शौहर पे अगर जुल्म कर रही है, अल्लाह ताला देख रहा है। हो सकता है कोई और ना देख रहा हो, पर अल्लाह देख रहा है, अल्लाह के आगे जवाब देना पड़ेगा। तो इन आयतों में तलाक की बात हो गई है। अगली जो आयत आ रही है उसमें फिर बात हो रही है इस बात की कि तलाक के बाद और औरत अगर दोबारा शादी करना चाहे अपने शौहर से, तो औलिया को इजाजत नहीं कि वो अपनी बेटी को रोकें कि नहीं करेंगे। फिर तलाक हो जाने के बाद बच्चे की परवरिश कैसे करना है, दूध कैसे पिलाना है, इसका जिक्र आएगा। फिर उसके बाद इंशाअल्लाह ताला जो मुतवफ़ा अनहा जोजहां जिनके शोहर का इंतकाल हो गया, बेवा औरतें, उनके कुछ अहकाम आएंगे। फिर औरतों को जो रिश्ते निकाह भेजना है, निकाह का रिश्ता भेजना है, उसके लिए क्या अहकाम है, वो इंशाअल्लाह ताला सारी बातें आएंगी। तो ये आगे की आयतें भी बहुत अहम है। आज का दर्शन पे खत्म किया जाता है। सुभान अल्लाह बिहम्दी, सुभान अल्लाह बिहम्दी का शुक्र अल्लाह अंत अस्तगफिरुक व अतूबु इलैक।